तो गाइज़ आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके पास Realme का फ़ोन है, Realme 8, Realme 8i, Realme 8s या तो फिर 8 Pro है, इनमें से आपके पास कोई सा भी मॉडल का फ़ोन है और गाइज़ उस फ़ोन में आपको स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन में स्पीकर जो है वो बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है, आप यहाँ पे किसी भी वीडियो को देखते हैं यूट्यूब में तो आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ नहीं आती है। तो गाइज़ ये जो प्रॉब्लम है अगर आपको आ रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको कुछ तरीके बताऊँगा जिसको आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों जो तरीका ये है कि आपको जब भी स्पीकर में प्रॉब्लम आती है, आपके फ़ोन का स्पीकर जो है वो वर्क नहीं करता है, तो आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को रिबूट कर लेना है। रिबूट करना है उसके बाद दोस्तों आपका फ़ोन जब ऑन होगा तो फिर से आपको यहाँ पे अपने फ़ोन में गाइज़ यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को पावर ऑफ करना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे फिर से उसको ऑन करना है। उसके बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो ज़्यादातर फ़ोन में दोस्तों इसी तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व होती है। अगर आपके फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम आती है तो आप उसको बंद कर दीजिए फ़ोन को और उसको फिर से ऑन करिए, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बट अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन को पावर ऑफ कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको उसको चार्जिंग में लगाना है और उसको अच्छे से फुल चार्ज यहाँ पे करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इन सभी तरीक़ों को गाइस आप जो है अपने फ़ोन में अप्लाई कीजिए, फिर आपको बिल्कुल भी कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।